वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि हमारे घर में पूजा घर में जो भगवान जी का सिंहासन होता है उसको हम घर में कैसे रिपेयर कर सकते हैं और उसको हम फिर से कैसे नया जैसा बना सकते हैं। तो अभी आने वाले हैं नवरात्रे और मेरी माता रानी का ये सिंहासन काफ़ी ज़्यादा गंदा हो रहा था, पुराना सा हो रहा था, तो मैंने इसको घर में ही रिपेयर किया है। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसको एकदम नया जैसा बना लिया है। और अगर आपके भी घर में कोई भगवान जी का सिंहासन है तो इस वीडियो की हेल्प से आप अपने घर में भगवान जी के सिंहासन को एकदम नया जैसा बना सकती हैं। और हमेशा की तरह मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल का बटन होता है उस पर क्लिक करना ना भूलिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा। और आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये है मेरी माता रानी का सिंहासन जो आपने स्टार्टिंग में देखा था। मैंने इसको ही रिपेयर किया है। और इसके ऊपर ये जो होता है छत्तर, इसको छत्तर बोलते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया है। इसका कपड़ा भी पीछे से फट गया है और ये नीचे से भी काफ़ी ज़्यादा ओल्ड हो गया है। ये लकड़ी का सिंहासन है तो मैं सबसे पहले एक कपड़ा लेकर इसको अच्छे से क्लीन कर दूंगी। वैसे तो मैं हमेशा इसको वॉश कर लेती हूँ तो ये क्लीन हो जाता है, बट इस बार मैंने सोचा है ये काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहा है तो मैं इसको एकदम से रिपेयर करूँगी घर पर ही और इसको नया जैसा बनाऊँगी। और अभी मैंने इसको अच्छे से क्लीन कर लिया है। और उसके बाद ये जो वायर सी निकली है और इसके ऊपर का ये जो हिस्सा है इसको मैं अलग कर दूंगी। इसके वायर पर कुछ टेप जैसा लगा है तो मैं इसको हटा दूंगी। ये सिंहासन मैंने काफ़ी साल पहले लिया था और ये अब इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। और इस सिंहासन पर मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर ये रेड कलर का कपड़ा। इस कपड़े को मैंने मार्केट से लिया है 65 रुपये मीटर में, तो मैं ये लाई हूँ, हाफ मीटर है ये कपड़ा। मैं वैसे तो इसको किसी और काम के लिए लाई थी, पूजा के ही पर्पज से, बट आज मैं इसको यूज़ करूँगी सिंहासन पर। उसके साथ हमें चाहिए एक कैंची और ये कपड़ा चिपकाने वाला ग्लू है, ये 15 रुपये का मिला है मार्केट से। और उसके साथ ही मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी ये लेस। ये लेस जो है मुझे मिली है 20 रुपये मीटर। आपको कहीं भी किसी शॉप से आसानी से मिल जाएगी, आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग भी लगा सकते हैं। और उसके बाद मैं यहाँ पर इस तरीके से पहले कपड़े को हम नाप लेंगे कि सिंहासन पर हमें फ्रंट में किस तरीके से कितना कपड़ा लगेगा। तो मैं इसको यहाँ पर कट करूँगी और उसके बाद मैं इस कपड़े से पूरे सिंहासन को अच्छे से पहले तो मैं इसको कवर कर दूँगी।
कम टाइम में कितने आसान तरीके से इसको अच्छा कर दिया है। और आप देख सकते हैं ये एक कप इतना अच्छा लग रहा है जैसे हम मार्केट से न्यू सिंहासन खरीद कर लाते हैं भगवान जी का। ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। और अगर आपके भी पूजा घर में कोई सिंहासन पुराना है, गंदा हो गया है, तो इस तरीके से आप भी उसको बहुत ही आसान तरीके से एकदम नया जैसा बना सकते हैं। और अगर आपको आज का ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज का ये मेरा वीडियो कैसा लगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल का बटन होता है उस पर क्लिक करना ना भूलिएगा। अगर आप नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करते हैं तो मेरा जो भी लेटेस्ट वीडियो होगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। और आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आगे मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।